بسم الله الرحمن الرحيم. فإذا قضيت الصلاة فانتشروا في الأرض وابتغوا من فضل الله واذكروا الله كثيرا لعلكم تفلحون. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. اللهم صل على سيدنا ونبينا ومولانا محمد وبارك وسلم. میرے محترم دوستو، جیسا کہ گزشتہ جمعے سے ہمارا موضوع تجارت کا چل رہا ہے، تو اسی سلسلے میں یہ میں نے جو آیات پڑھی ہے سورۃ الجمعہ کی آخری آیات میں سے ہے. اللہ رب العزت فرماتے ہیں کہ جب نماز ہو جائے تو زمین پر پھیل جاؤ، اللہ کا فضل تلاش کرو اور اللہ رب العزت کو کثرت سے یاد کرو، یعنی اس کا ذکر کرو. اللہ رب العزت نے میرے دوستو قرآن پاک میں ہی دنیا کی مذمت فرمائی، اور اللہ رب العزت کے ہاں دنیا کی قدر و قیمت مچھر کے پر کے برابر بھی نہیں ہے. اور اللہ رب العزت قرآن پاک میں فرماتے ہیں انما اموالکم واولادکم فتنۃ، کہ تمہارا مال اور جو تمہاری اولاد ہے تمہارے لیے فتنہ ہے. وما الحیاۃ الدنیا الا متاع الغرور، دنیا کا مال و متاع یہ دھوکے کا گھر ہے. تو اب یہاں اللہ پاک جو فرما رہے ہیں کہ جب نماز ہو جائے تو زمین پر پھیل جاؤ اور اللہ کا فضل تلاش کرو، اس سے کیا مراد ہے؟ حالانکہ اللہ پاک خود فرما رہے ہیں کہ مال و دار تمہارے لیے فتنہ ہے. اس کا وہی بات ہے جو میں نے پچھلے جمعہ عرض کی کہ وہ تاجر جو سچا ہو، امانت دار ہو، اس کا حشر صدیقین نبیوں کے ساتھ، شہداء کے ساتھ ہوگا. اور وہ تاجر جو اپنی تجارت کا معاملات جو ہے وہ اللہ کے احکامات کو اس میں توڑتا ہو، تو فرمایا ایسے تاجر کا حشر فاجروں اور منافقوں کے ساتھ ہوگا. تو یہاں بھی وہی چیز ہے کہ اللہ پاک پہلے فرما رہے ہیں کہ بھئی جو میں نے آیت پڑھی اس میں فرما رہے ہیں کہ زمین پر پھیل جاؤ، اللہ کا فضل تلاش کرو. دوسری جگہ فرما رہے ہیں وما الحیاۃ الدنیا الا متاع الغرور، یہ دنیا دھوکے کا گھر ہے اور تمہارا مال اولاد فتنہ ہے تمہارا. اب یہاں بھی یہ دو چیزیں آ گئیں. اب ان دو چیزوں کو دیکھتے ہوئے اس پر تھوڑا سا عرض کرتا ہوں کہ بھئی ایک آدمی ہے، ہمارا اور آپ کا جو مقصد ہے ہم نے اس مقصد کو لے کر چلنا ہے. ہمارا مقصد دنیا نہیں ہے، دنیا ضرورت ہے، اس کو مقصد نہیں بنانا. ہم اپنی منزل جو ہے آخرت کی طرف جانا ہے. اب آخرت کے سفر کے اندر، قبر کے سفر کے اندر ہمیں کچھ ضروریات بھی پیش آئیں گی، ان ضروریات کو کہتے ہیں دنیا. ہمارا مقصد دنیا کمانا نہیں ہے، دنیا کا مال و متاع اکٹھا کرنا نہیں ہے، اس کو ہم ضرورت کہیں گے. ہمارا مقصد اور ہماری منزل جو ہے، ہماری سوچ ہے، وہ قبر ہے، آخرت ہے.
अब मिसाल के तौर पर मैं और आप ट्रेन में सफ़र करते हैं, मैंने जाना है, आपने जाना है, पिंडी जाना है, पेशावर का सफ़र करना है, किसी ने डेरा गाजी खान जाना है। अब रास्ते के अंदर पता नहीं कितने स्टेशन आते हैं और कितने सारे स्टेशन के ऊपर सटाल भी होते हैं। अब किसी ने सफ़र किया 24 घंटे का, किसी ने किया 12 घंटे का। अब उस 24 और 12 घंटे के सफ़र में उसको पेशाब का तकाजा भी है, खाने पीने का तकाजा भी हुआ। अब कोई स्टेशन आया, वहाँ उतर कर उसने तकाजा किया, अगला स्टेशन आया उसको भूख लगी, वहाँ उतर कर उसने खाना खाया, फिर अगला स्टेशन आया, फिर कोई पानी पी लिया, जो है अपनी रिफ्रेशमेंट के लिए बाहर चले गए, ताज़ी हवा लेकर आए, फिर ट्रेन पर चल पड़े। अब इसका जो मकसद था, इसकी मंजिल थी, किसी के डेरा गाजी खान, किसी ने कराची जाना है, किसी ने पेशावर जाना है। अब रास्ते में वो स्टॉप आते गए, अपनी ज़रूरत के मुताबिक चीज़ें इस्तेमाल करता गया। अब एक मुसाफिर है, उसने जाना है पेशावर के लिए। अब रास्ते में कई ऐसे स्टेशन आते हैं, मिसाल के तौर पर वो कुंदिया स्टेशन में ट्रेन रुकती है। अब ये मुसाफिर वहाँ उतरता है, उतर कर उसने स्टेशन को देखा, उसको बड़ा खूबसूरत नज़र आया स्टेशन। वो इधर उधर देखने लगा, भाई इसकी चीज़ें तो बड़ी खूबसूरत बनी हुई हैं, थोड़ा सा आगे देख लेता हूँ। सब्ज़ बागात नज़र आ गए, फल के जो है बागात नज़र आ गए, खूबसूरत जो है हरियाली नज़र आ गई, इसको बड़ा सुकून मिला, ठंडी हवा ली इसने। तो उसने कहा मैं तो ट्रेन में बड़ा दम घुट रहा था, यहाँ तो बड़े खूबसूरत बागात हैं, बड़ा खूबसूरत स्टेशन है, बड़ा अच्छा वेटिंग रूम बनाया हुआ है इन्होंने, मस्तूरात का अलग है, मर्दों का अलग है, एसी लगे हुए हैं। मकसद है वो उस स्टेशन की और स्टेशन के इर्द गिर्द जो बागात हैं उसके अंदर मशगूल हो गया। जाना उसने पेशावर था। अब कुंदिया स्टेशन पर वो रुका और उसने सारा कुछ इधर उधर स्टेशन का देखा, सारा कुछ वो उसके अंदर मशगूल हो गया। थोड़ी देर बाद उसे फिक्र हुआ, मैंने तो पेशावर जाना था, ट्रेन देखा, ट्रेन निकल चुकी थी। अब उसका मकसद जो था, उसने जाना था पेशावर के लिए, अब रास्ते में स्टेशन पर रुक गया। अब उसने उस स्टेशन पर रुक कर वहीं अपना दिल लगा लिया, उसमें जमा रहा, सारी इधर उधर की चीज़ें देखता रहा, उसमें खो गया। जब उसे ख्याल आया मैंने तो आगे जाना था, अब जो है ट्रेन रुखसत हो गई, उसका सामान भी उसमें था, उसके जो है ज़रूरत की चीज़ें भी उसके अंदर थी, जो ट्रेन आगे निकल चुकी, अब वो सर पकड़ कर बैठ। एक मुसाफिर की मिसाल दी कि वो हर स्टेशन पर रुकता गया, उसने अपनी ज़रूरत के मुताबिक सामान ख़रीदा, तकाजा भी किया, ठंडी हवा ली, फिर वो उसमें सवार हो गया, वो अपने स्टेशन पर जहाँ उसने जाना था, मकसद था, वहाँ पहुँच गया। एक आदमी है, रास्ते में रुक जाता है, वो स्टेशन की चीज़ें, खूबसूरती, इधर उधर डेकोरेशन देखता रहा, बाद में ख्याल आया मैंने आगे जाना था, उसने वहीं दिल लगा लिया। ऐसे ही अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त फरमा रहे हैं, फ़ाइज़ा क़ुदियति सलातु फ़ंतशिरू फ़िल अर्ज़ि वब्तग़ू मिन फ़ज़लिल्लाह, कि जब नमाज हो जाए तो ज़मीन पर फैल जाओ, अल्लाह का फजल तलाश करो। एक जगह फरमा रहे हैं वह मल हयातु दुनिया इल्ला मताल गुरूर, ये दुनिया का जो घर है ये धोखे का घर है। इन्नमा अमवालुकुम औलादुकुम फितना, ये तुम्हारा माल औलाद तुम्हारे लिए फितना है। यहाँ भी वही मिसाल लेने जो मैंने आपको मिसाल दी, कि हमारा मकसद दुनिया कमाना नहीं है, हम ज़रूरत के मुताबिक इसको जो है इस्तेमाल करेंगे, हमारा मकसद वो है, वो आखरत है, तब हम जाकर दोनों आयात पर अमल कर सकते हैं। एक बंदा, उसने अपने रास्ते में ज़रूरियात पूरी की, अगले स्टेशन पर मंजिल पर पहुंच गया, दूसरे ने उसने स्टेशन पर दिल लगा लिया। अब एक आदमी है, वो अपनी आखरत को लेकर चल रहा है, अपनी तिजारत कर रहा है, अपना कारोबार सही तरीके से, सदाकत के साथ, सच्चे तरीके से और को कर रहा है, कोई इसमें गलत चीज़ मिलावट नहीं कर रहा। अब उसने सुन्नत के मुताबिक तिजारत की है, जब नमाज का वक्त आ जाता है, अल्लाहु अकबर की आवाज़ मस्जिद से आती है, वो फौरन कारोबार छोड़कर मस्जिद में आ जाता है, नमाज पढ़ने के बाद फिर जाकर कारोबार में लग जाता है। इसके बारे में अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त फरमा रहे हैं कि जो है अल्लाह का फजल तलाश करो, जब नमाज हो जाए अल्लाह का फजल तलाश करो, और फरमाया जब जुम्मा की आज़ान आ जाए अपने कारोबार बंद कर दो, उस वक़्त में कारोबार करना हराम है। अब एक जुम्मे की आज़ान किसी आदमी ने सुनी, उसको पता है कि जुम्मे का वक्त हो चुका है,
अब उसने अपना जो है दुनिया के अंदर जी लगाया हुआ है, वो खूब माल कमाने के चक्कर में लगा हुआ है, सुबह से शाम तक माल गिन रहा है, नमाज का वक्त आया चला गया, फिर असर का वक्त आया चला गया कारोबार में। ऐसे आदमी के बारे में मिसाल दे दी कि वो उसने स्टेशन पर दिल लगाया हुआ है, सब कुछ देख रहा है, उसकी खूबसूरती देख रहा है, जाना उसने आगे था। एक आदमी अपनी मंजिल तक पहुंच गया, रास्ते में ज़रूरियात इस्तेमाल करता गया। ऐसे ही आप हम और आप हैं, जब अजान की आवाज़ आ जाए मेरे दोस्तों, दुनिया की ज़रूरतें ये इस्तेमाल करना जायज़ हैं उस सूरत में जब अल्लाह के हुक्म का जो है कानों में आवाज़ आ जाए, हम उस हुक्म को पूरा करने के लिए अपना कारोबार छोड़ दें। फिर अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त क्या फरमा रहे हैं कि जब नमाज हो जाए ज़मीन पर फैलो, अल्लाह का फ़ज़ल तलाश करो। फिर अगली आयत में क्या फरमाया, वज़्कुरुल्लाह कसीरन लअल्लकुम तुफ्लिहून। जब तुम अल्लाह का फ़ज़ल तलाश करने के लिए ज़मीन पर फैल जाओ, यानी कि अपने कारोबार में मशगूल हो जाओ, फिर उसके दौरान भी वज़्कुरुल्लाह कसीरन लअल्लकुम, कसरत के साथ अल्लाह की तरफ ध्यान हो उसका ज़िक्र करो। हज़रत मौलाना यासीन रहमतुल्लाह अलैह, ये उस वक्त पैदा हुए जब दारुल उलूम देवबंद की बुनियाद रखी गई। इनके बारे में लिखा गया कि इनकी पैदाइश और दारुल उलूम की पैदाइश एक ही दिन की है, यानी जिस दिन ये पैदा हुए दारुल उलूम देवबंद की उस वक्त तामीर का काम शुरू हुआ। तो ये बड़े अल्लाह वाले थे, और इनके जो शेख थे, इनके उस्ताद थे हज़रत शेखुल हिंद रहमतुल्लाह अलैह, उनकी तरबियत में ये रहे। तो ये हज़रत यासीन रहमतुल्लाह अलैह, हज़रत रफ़ी मुफ्ती रफ़ी उस्मानी साहब जो हैं उनके दादा हैं, तकी उस्मानी साहब के, यासीन साहब उनके दादा हैं। अब ये उनके वाक़या एक बयान करते हैं कि जब ये उस मदरसे में तालीम हासिल कर रहे थे हज़रत यासीन रहमतुल्लाह अलैह, वो हज़रत यासीन साहब रहमतुल्लाह अलैह के अल्फाज़ उन्होंने नकल किए हैं कि उस मदरसे के अंदर चपड़ासी जो था ना, सफाई करने वाला और जो है हदीस पढ़ाने वाले शेखुल हदीस, वहाँ से लेकर चपड़ासी जो सफाई करने वाला था, सब के सब वलीउल्लाह थे। फरमाया अपना कारोबार, अपना सारा मदरसे का निज़ाम भी चल रहे हैं, सफाई वाला सफाई कर रहा है, ज़बान पर जिक्र जारी है, अपने जो असबाक हजरत ने दीवे होते थे उसको पूरा कर रहे हैं, चौकीदार बैठा हुआ है चौकीदारी कर रहा है, ज़बान पर जिक्र जारी है, वाशरूम वाले की जहाँ ड्यूटी लगी है वाशरूम उसको धो रहा है, ज़बान दिल के अंदर, ज़बान से नहीं दिल के अंदर जिक्र जारी है उसका असबाक। रोटियाँ पकाने वाला मदरसे में रोटियाँ पका रहा है, अपने असबाक पूरे कर रहा है, दिल के अंदर जिक्र कर रहा है। यही हज़रत फरमाते हैं ईमान वाले को अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने कहा, फ़ाइज़ा क़ुदियत अस्सलातु फ़ंतशिरू फ़िल अर्ज़ वब्तग़ू मिन फ़ज़लिल्लाह वाज़कुरुल्लाह, कि ज़मीन पर फैल जाओ, अल्लाह का फ़ज़ल तलाश करो, मगर उसके साथ अल्लाह का ज़िक्र भी करते रहना। यानी वो वाक़या बयान करने का मकसद है कि वो अपने मदरसे के अंदर ऐसा माहौल बना हुआ था कि अपने सब के सब मामलात मदरसे के कर रहे थे, लेकिन उसके साथ जो है उनकी ज़बान पर जिक्र जारी होता। अब हज़रत यासीन रहमतुल्लाह फरमाते हैं कि जब हम हज़रत शेखुल हिंद रहमतुल्लाह अलैह के पास दर्स हदीस जो होता था सबक पढ़ने के लिए जाते थे, तो हमें वो जो है सबक पढ़ाते थे, मनकबत हमें सिखाते थे, पढ़ाते थे, तो उस दौरान मैंने महसूस किया हज़रत हमें सबक पढ़ा रहे हैं लेकिन उनके दिल के अंदर से अल्लाह अल्लाह की आवाज़ें आ रही। तो ऐसे ही मेरे दोस्तों, हम दुकान पर खड़े हैं, काम कर रहे हैं, तिजारत कर रहे हैं, जिसके लिए अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त फरमा रहे हैं कि वज़्कुरुल्लाह कसीरन लअल्लकुम तुफ्लिहून, नमाज पढ़ो, नमाज पढ़ने के बाद ज़मीन पर फैल जाओ, अल्लाह का फ़ज़ल तलाश करो, फिर उसके साथ फरमाया वज़्कुरुल्लाह, उसके साथ अल्लाह का ज़िक्र भी करो। तो हम हर हाल में जहाँ भी हैं, तो मेरे दोस्तों अगर हम अल्लाह के अहकामात को तोड़कर तिजारत करेंगे तो अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त उसके बारे में क्या फरमा रहे हैं, इन्नमा अम्वालुकुम औलादुकुम फितना, कि तुम्हारा माल औलाद तुम्हारे लिए फितना है, जबकि आप जब तुम अल्लाह के हुक्मों को तोड़ोगे। फरमाया जब तुम अल्लाह के हुक्म को पूरा करोगे, फिर फरमाया यही माल जो है यही तिजारत तुम्हारे लिए आखिरत में, फरमाया भाई जो सादिक और अमानतदार ताजिर होगा भाई वो नबियों के साथ, शहदा के साथ, सिद्दीक के साथ उसका हशर होगा। तो ये दोनों बातें हैं, अगर हम चाहते हैं कि हम कल क़यामत वाले दिन कामयाब हो जाए मेरे दोस्तों, तो अपनी तिजारत को
چاہے سنت کے مطابق کریں، جب نماز کا وقت ہے سارے کاروبار۔ حضرت ابن عباس رضی اللہ عنہ فرماتے ہیں کہ جب اذان کی آواز ہوتی، ایک مرتبہ اذان ہوئی مسجد میں، میں نے دیکھا کہ سب کے سب صحابہ کرام اپنے کاروبار، دکانیں کھلی چھوڑ کر مسجد کی طرف دوڑ گئے۔ پر میں انہی لوگوں کے بارے میں یہ آیات نازل ہوئی، لا تلہیہم تجارت ولا بیع عن ذکر اللہ، کہ یہ ایسے لوگ ہیں کہ ان کو نماز پڑھنے سے، ذکر کرنے سے نہ بیچنا غفلت میں ڈالتا ہے، نہ خریدنا غفلت میں ڈالتا ہے۔ تو اللہ رب العزت ہمیں عمل کی توفیق دے۔